बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैट फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 18 नवंबर 2024 और दिन है आज मंडे का। तो अज़ीज़ कैट फार्म एंड प्लाई सेंटर से माशाल्लाह जी शाम की फीड जो है वो डाल दी है हमने और जानवर जो हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं। ये चेक करें मेरे बैक साइड पे, अभी खुलियों पे जो जानवर हैं ये खाली पड़ी हैं। जानवर जो हैं वो अभी शिफ्ट हो रहे हैं। ये शेड के नीचे भी जानवर आपको नज़र आ रहे होंगे, ये बंधे हुए हैं। तो माशाल्लाह जी अज़ीज़ कैट फार्म एंड प्लाई सेंटर पे माशाल्लाह प्लाई का काम जारी है। सस्ती प्लाई हो रही है पूरे पाकिस्तान से। तो जो दोस्त भी अपना जानवर कुर्बानी के लिए लेके तैयार करवाना चाहते हैं तो रब्ता कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने भी जानवर लेने हैं तो बेहतरीन टाइमिंग है, क्योंकि आगे फिर सर्दियाँ भी बढ़ जाएंगी और उसके बाद जो है फिर टाइम भी कम होता जा रहा है दिन ब दिन। जो है वो हमारे कुर्बानी में अभी तकरीबन 7 महीने पड़े हैं। तो 2 महीने ये सर्दियों के हैं, तो पीछे तकरीबन 4-5 महीने बचेंगे। तो बेहतर है कि थोड़ा सा टाइम जानवर को प्लाई सेंटर के ऊपर पहले आना चाहिए ताकि अच्छा जानवर तैयार हो और जो आप ख़र्चा कर रहे हैं उसके रिज़ल्ट भी आपको मिलें। बजाय कि आप कुर्बानी से कोई 2 महीने 4 महीने पहले जानवर लें तो महीना जानवर जो है वो जगह पे आके नई जगह पे आके नए लोगों में नई फीड के ऊपर तो वो सेट होते होते तकरीबन 20 दिन 25 दिन ले लेता है, महीना भी लग जाता है बाज़ औक़ात। उसके बाद जो है वो माहौल के साथ फीड के साथ सेट होता है और जानवर जो है वो वीक होता है, वीकनेस पूरी होती है और उसके बाद जो है वो जो हमें रिज़ल्ट जो है वो देना शुरू करता है। तो ये सारा प्रोसीजर जो है ये तकरीबन 2-3 महीने इसको लग जाते हैं जानवर को सेट होते होते। तो बेहतर है आप कुर्बानी से एक तो महंगा जानवर परचेज़ करने से पहले लें जानवर। अब जैसे जैसे हम कुर्बानी की तरफ जाएंगे, क्योंकि आधा साल हमारा गुजर चुका है, पीछे टाइम कम है और रेट जो है उनके ऊपर जो कुर्बानी का असर जो है वो शिफ्ट होना शुरू हो जाएगा अभी जैसे तकरीबन जनवरी के बाद। तो जानवर जो हैं वो महंगे होना शुरू हो जाएंगे और दूसरे नंबर पे आपको अच्छे और ख़ूबसूरत जानवर जो हैं वो भी शार्टेज आ जाएगी। उसकी वजह ये है कि जो फैडिंग करते हैं दोस्त वो भी फिर कुर्बानी के जानवर ले लेते हैं अच्छे और ख़ूबसूरत कलर वाले झालर नाफ वाले। तो वो जानवर जो हैं वो फिर अपने पास रख के तैयार करते हैं और कुर्बानी के मौके पे वो फिर मंडियों में लेके जाते हैं और वहाँ से सेल आउट करते हैं। तो जानवर जो है वो आप बजाय कि कुर्बानी के मौके पे महंगा जानवर परचेज़ करें, एक तो रश होता है मंडियों में कुर्बानी के दिनों में और दूसरे नंबर पे जानवर भी महंगा होता है। तो बाकी जानवर की आपको तसल्ली भी नहीं होती कि जानवर जो है वो तंदुरुस्त है या कैसे मामलात हैं या क्या सीन है इसके साथ। तो आप प्लाई सेंटर पे जानवर छोड़ें, अल्हम्दुलिल्लाह वैक्सीनेशन भी मुकम्मल होती है टोटली। और दूसरे नंबर पे जो है वो जानवर आपको पता होगा कि तंदुरुस्त है अल्हम्दुलिल्लाह। और तीसरा नंबर जो है वो मेन कि आप जो है वो अपना नॉर्मल रेंज में जानवर आपका तैयार होगा प्लाई सेंटर पे तैयार किया हुआ जानवर। और उसके बाद जो है वो कुर्बानी के मौके पे सेम जानवर की आप जब मार्केट से मालूमात लेंगे तो आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। और तीसरी और चौथी और मेन चीज़ जो है कि आप प्लाई के ऊपर जानवर लेते हैं तो ये किस्म की कमेटी हो जाती है कि कमेटी थोड़ा थोड़ा करके डालता रहता है और कुर्बानी के मौके पे आप अच्छा और तगड़ा जानवर जो है वो तैयार करवा लेते हैं और महसूस भी नहीं होता। बजाय कि कुर्बानी के मौके पे एकदम से आप एक अच्छी खासी बड़ी अमाउंट निकालते हैं कुर्बानी के जानवर के लिए, तो थोड़ा सा मुश्किल होता है वो चीज़ भी। तो इसीलिए कहते हैं कि जानवर जो है वो आप टाइम से दें, आपको अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे फ़ायदे भी मिलेंगे, जानवर भी माशाल्लाह अच्छा तैयार होगा। बाकी जानवर आपके सामने हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अज़ीज़ कैट फार्म जो है वो डेली बेस पे अपडेट कर रहा है आपको फार्म के हवाले से, तमाम बच्चों के हवाले से। तो माशाल्लाह जी जानवर भी हमारे पास आ रहे हैं पलवाई के लिए। तो अभी जो है वो दोस्त देख रहे हैं, डीलें शीलें हो रही हैं। आप हमसे लेना चाहें हमसे भी मिल जाएगा जानवर आपको। अगर आप मंडी से लेना चाहें तो मंडी में हमारे साथ भी जा सकते हैं, वहाँ से आप जानवर जो है अपनी पसंद के मुताबिक बाय करके डिलीवर करवा सकते हैं अज़ीज़ कैट फार्म पे, या ऑनलाइन जानवर भी जो है वो आप डिलीवर करवा सकते हैं फार्म पे। तो पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह जानवर हमारे डिलीवर होते हैं। तो किसी किस्म की टेंशन नहीं है कि हम हासरपुर से या बहावलपुर से बहुत ज़्यादा दूर हैं जानवर
हम तक कैसे पहुंचेगा या हम कैसे लाएंगे, तो ये आपकी टेंशन नहीं, ये अजीज़ कैटल फार्म की है ज़िम्मेदारी। तो ये जी मेरी आज की छोटी सी वीडियो, इसको लाइक भी करना है, और जो दोस्त हमारे पेज के ऊपर नए हैं जिन्होंने अभी तक फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे पेज को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो जानवर जो हैं अभी निकल रहे हैं, काफ़ी सारे रहते तकरीबन आधे से ज़्यादा। तो बाकी जो डिटेल के साथ वीडियो है वो इंशाल्लाह ताला आपको सुबह मिलेंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर कोई दोस्त विज़िट करना चाहे तो मोस्ट वेलकम, दरवाज़े खुले हैं अज़ीज़ कैटल फार्म के। अगर किसी किस्म की मालूमात शेयर करनी हो, नंबर स्क्रीन के ऊपर हमारा चल रहा है, कॉल और व्हाट्सएप की सहूलत मौजूद है, आप इसके ऊपर हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं, मालूमात शेयर भी कर सकते हैं। अगर किसी चीज़ की मालूमात लेनी हो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह ताला ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।